जय श्री राम। प्रथमई देवह गिरि गुहा, राख्यहु रुचिर बनाई। राम कृपा निधु कछु दिन, बास करेंगे आई। वहां पहले ही से देवताओं ने एक पहाड़ी गुफा को सुंदर बनाकर इसीलिए तैयार रखा था कि इसमें कृपा के धाम श्री रामचंद्र जी कुछ दिनों के लिए आकर निवास करेंगे। सुंदर बन कुसुमित अति शोभा, गुंजत मधुर निकर मधुलोभा। कंद मूल फल पत्र सुहाए, भई बहुत जब ते प्रभु आए। वह सुंदर वन पुष्पों से लदा हुआ, वृक्षों से शोभायमान था। मधु के लोभ में भौरे गूंज रहे थे। जब प्रभु उस वन में जाकर बसे, तब से उसमें कंद मूल फल और बहुत ही शोभायमान पत्ते उत्पन्न हो गए। देखी मनोहर सैल अनूपा, रहे तहें अनुज सहित सुरभूपा। मधुकर खग मृग तनु धरि देवा, करें सिद्ध मुनि प्रभु कै सेवा। तब उस मनोहर और अनुपम पर्वत को देखकर देवताओं के राजा राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी के साथ वहां जा बसे। देवता, सिद्ध और मुनि, पक्षी, मृग तथा भौरे के शरीर धारण कर प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भयो बन तब ते, कीन निवास रमापति जब ते। फटक शिला अति शुभ्र सुहाई, सुख आसीन तहाँ दो भाई। जब से श्री राम ने उस वन में वास किया है, तब से वह वन मंगल स्वरूप हो गया। वहाँ एक अत्यंत ही स्वच्छ स्फटिक मणि की शिला थी, जिस पर सुखपूर्वक दोनों भाई जा बैठे। कहत अनुज सन कथा अनेका, भक्ति बिरति नृपपति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए, गर्जत लागत परम सुहाए। वहाँ श्री रामचंद्र जी छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति, वैराग्य, राजनीति एवं ज्ञान की अनेक कथाएं कहने लगे। इस प्रकार वर्षा काल का समय आ गया और आकाश मंडल बादलों से छा गया। उस समय उनकी गर्जना बहुत ही सुहावनी लगती थी। लक्ष्मण देखु मोर गण, नाचत बारिदि बेखी। ग्रह बीर तीरथ हर्ष जस, विष्णु भगत कहूँ देखी। तब राम जी ने कहा कि हे लक्ष्मण, देखो बादलों को देखकर मोरगन ऐसे ही नाच रहे हैं जैसे वैराग्यवान गृहस्थ विष्णु भक्त को देखकर प्रसन्न होते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा। दामिनी तम करहा न घन माही, खल कै प्रीति जथा स्थिर नाही। किंतु आकाश में बादलों की घोर गर्जन को सुनकर प्रिया जानकी के बिना मेरा मन डरता है। बादलों में बिजली ऐसे चमक रही है जैसे दुष्ट जनों के प्रीति स्थिर नहीं रहती। वर्षे जलद भूमि नियराए, जथा नवी बुध विद्या पाए। बूंद अघात सही गिरि कैसे, खल के वचन संत सह जैसे। बादल भूमि के निकट आकर ऐसे ही बरसते हैं जैसे विचारवान विद्या पाकर झुक जाते हैं। पर्वत बूंदों के आघात को कैसे सहन करते हैं, जैसे दुष्टों के वचन को संत लोग सहन करते हैं। क्षुद्र नदी भरी चली तो राई, जस थोरे धन खल इतराई। भूमि पर तभा बर पानी, जन जीवई माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर वैसे ही उतरा चली हैं जैसे थोड़े धन को पाकर दुष्ट बोर आ जाते हैं। पृथ्वी पर पड़ने से जल ऐसे ही मैला हो जाता है जैसे जीव को माया लिपट जाती है। समटी समिटी जल भरई तलावा, जिमि सदगुण सज्जन पहि पावा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होय जल जिमि जीव हरिया पाई। सिमट सिमट कर जल से तालाब भर जाते हैं जैसे सद्गुण सज्जनों के पास आ जाते हैं। नदियां समुद्र में जाकर वैसे ही अचल हो जा रही हैं जैसे ईश्वर को पाकर जीव आवागमन से मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल, समुचि परई नहीं पंथ। जिमि पाखंड बाधते, गुप्त होई सदग्रंथ। पृथ्वी हरी घासों से ऐसी भरी गई है कि उसमें मार्ग नहीं दिखलाई पड़ता। जैसे पाखंडवाद के कारण सच्चे ग्रंथों का लोप हो जाता है,
दादुर धुनि जहु दिशा सुहाई, वेद पढ़े जन बटु समुदायी। नव पल्लव भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। चारों ओर से मेंढकों की बोली ऐसी ही सुहावनी लगती है मानो ब्रह्मचारियों का समूह वेद पढ़ता हो। वृक्षों में अनेक नवीन पल्लव ऐसे ही निकल आए हैं जैसे साधक का मन ज्ञान उत्पन्न होने पर हो जाता है। अर्क जवास पात बिनु भइयो, जस सुराज खल उद्धम गइयो। खोजत कतौ मिलई नहीं धूरी, करी क्रोध जिमि धर्म ही दूरी। आक और जवास पत्तों से ऐसे रहित हो रहे हैं जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों की चाल नहीं चलती। मार्ग में धूलि ऐसे नष्ट हो गई है कि जैसे क्रोध धर्म को नष्ट कर देता है। शशि संपन्न सोह मही कैसे, उपकारी के संपत्ति जैसे। निशितम घन खदोत बिराजा, जनुदम भई कर मिला समाजा। खेती से पृथ्वी ऐसी ही शोभायमान है जैसे उपकारी जनों की संपत्ति शोभायमान होती है। अंधेरी रात में जुगनू ऐसे शोभायमान है मानो दंबियों का समाज एकत्र हुआ हो। महावृष्टि चली फूट के आरी, जिमि सुतंत्र भय बिगरही नारी। कृषि निरावहि चतुर किसाना, जिमि बुद्ध तजहि मोह मद माना। महावृष्टि होने से क्यारियां फूटकर ऐसे ही बह चली हैं जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। खेतों से चतुर किसान ऐसे ही खरपतवार निकल रहे हैं जैसे बुद्धिमान लोग मोह मद और मान को त्याग देते हैं। देखित चक्रवाक खगनाही, कलई पाई जिमि धर्म पराही। उशर बर्षई तृण नहीं जामा, जिमि हरिजन ही उपजना कामा। अब चक्कई चकवा पक्षी ऐसे ही दिखाई पड़ते हैं जैसे कलिकाल को पाकर धर्म भाग जाता है। उसर भूमि पर तृण ऐसे ही नहीं जमा जैसे संतों के मन में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जह तह रहे पथिक थकी नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। विविध जंतुओं से पक्ष पृथ्वी ऐसे ही भरी है जैसे स्वराज्य को पाकर प्रजा बढ़ती है। जहाँ तहाँ मार्ग में पथिक जन ऐसे थक गए हैं जैसे ज्ञान को पाकर इंद्रियां शिथिल हो जाती हैं। कबहु प्रबल बह मारुत, जह तह मेघ बिलाही। जिमि कपूत के उपजे, कुल सधर्म न साही। कभी वायु तेज चलता है जिससे बादल ऐसे नष्ट हो जाते हैं जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के धन और धर्म नष्ट हो जाते हैं। कबू दिवस में निबड़तम, कबहु प्रगट पतंग। बिन सई उपजय ज्ञान जिमि, पाय कुसंग सुसंग। कभी दिन में अंधकार छा जाता है, कभी सूर्य निकल आते हैं। ऐसा ही है जैसे सुसंग और कुसंग को पाकर ज्ञान उत्पन्न होता है और नष्ट हो जाता है। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखु परम सुहाई। फूले काश सकल मही छाई, जनु वर्षा कृत प्रगट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो, वर्षा काल चला गया है, परम सुहावन शरद ऋतु का आगमन हो गया है। काश फूलकर पृथ्वी पर ऐसे छा गई है मानो वर्षा ऋतु बुढ़ापा को सूचित कर रही है। उदित अगस्ति पंथ जल सोषा, जिमि लोभई सोषई संतोषा। सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। अगस्त्य के उदय होते ही मार्ग का जल सूख गया, जैसे लोभ को संतोष सोख लेता है। और नदियों तालाबों का जल वैसे ही निर्मल हो गया है जैसे संतों का हृदय निर्मल होता है। रस रस सूख सरित सर पानी, ममता त्याग करें जिमि ज्ञानी। जानि शरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिमि सुकृत सुहाए। नदियों और तालाबों के जल क्रम से ऐसे ही सूख रहे हैं जैसे ज्ञानी मुंह का त्याग कर देते हैं। शरद ऋतु को जानकर खंजन पक्षी ऐसे प्रकट हो गए हैं जैसे समय को पाकर पुण्य शोभायमान होता है।
पंक नरेनु सोह अस धरणी, नीति निपुण रिप कै जस करनी। जल संकोच विकल भई मीना, अब तो कुटुम्ब जिमी धनहीना। पृथ्वी पर कीचड़ ऐसी ही नहीं है जैसे नीति निपुण राजा की कीर्ति शोभती है। जल के घट जाने से मछलियां वैसी ही व्याकुल हो गई हैं जैसे अज्ञानी कुटुंबी धन के बिना व्याकुल हो जाते हैं। बिनु घन निर्मल सोह आकाशा, हरिजन इव परिहरि सब आशा। कहु कहु वृष्टि सारदी थोरी, कौविक पाव भक्ति जिमि मोरी। बादलों से रहित आकाश ऐसे निर्मल हो गया है जैसे आशाओं को त्याग कर भक्त निर्मल हो जाते हैं। शरद ऋतु में कहीं कहीं थोड़ी वर्षा हो जाती है जैसे कोई बिरला ही मेरी भक्ति को पाता है। चले हर्षि तजि नगर नृप, तापस बन की भिखारी। जिमि हरि भक्ति पाई श्रम, तजई आश्रमी चारी। अब शरद ऋतु के आगमन को देखकर राजा तपस्वी बनिए और भिक्षुक अपने अपने कार्य को ऐसे चल दिए जैसे भक्त भगवान की भक्ति को पाकर चारों आश्रमों को त्याग देते हैं। सुखी मीन जे नीर अगाधा, जिमि हरि शरण न एकौ बाधा। फूले कमल सोह सर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। जहाँ अगाध जल है वहाँ की मछलियाँ ऐसी ही सुखी हैं जैसे भगवान की शरण में कोई बाधा नहीं होती। तालाबों में कमल फूल कर ऐसे शोभायमान है जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण हो जाता है। गुंजत मधुकर मुखर अनूपा, सुंदर खगरव नाना रूपा। चक्रवाक मन दुखी निसिपेखी, जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी। भोरों के समूह गुंजार कर रहे हैं, सुंदर पक्षी भांति भांति की बोलियां बोल रहे हैं। रात्रि को आते देख चकवा चकवी का मन दुखी हो गया है जैसे दुष्ट जन पराई संपत्ति को देखकर दुखी हो जाते हैं। चातक रटत तृषा अतिरोही, जिमि सुख लहे न सक्कर द्रोही। सरदा तप निशि ससी अपहरही, संत दरस जिमि पातक टरई। पपीहे को अपनी प्यास की बड़ी रटन है जैसे शिव का द्रोही सुख नहीं पाता। शरद ऋतु की गर्मी को चंद्रमा रात्रि में हरण कर लेता है जैसे संतों के दर्शन से पाप नष्ट हो जाता है। देखी इंदु चकोर समुदायी, चितवई जिमि हरिजन हरि पाई। मसक दंस बीते हिमत्रासा, जिमि द्विज द्रोह किए कुलनासा। चकोरों का झुंड चंद्रमा को ऐसे देख रहा है जैसे भगवान को पाकर भगवान के भक्त देखते हैं। शरद काल को पाकर मच्छरों का काटना ऐसे ही नष्ट हो गया है जैसे ब्राह्मणों के द्रोह से कुल का नाश हो जाता है। भूमि जीव संकुल रहे गए शरद ऋतु पाई। सदगुरु मिल जाहि जिमि संशय भ्रम समुदाय। पृथ्वी पर जो अनेक जीव भर गए हैं वे शरद ऋतु को पाकर ऐसे ही नष्ट हो गए हैं जैसे सदगुरु के मिल जाने से संशय और भ्रम का समुदाय नहीं रहता। वर्षागत निर्मय निर्मल ऋतु आई, सुधि न तात सीता कै पाई। एक बार कैसो सुधि जानो, कालहु जीति निमिष महु आनो। हे भाई, वर्षा भी चली गई और शरद ऋतु का आगमन भी हो गया, किंतु अब तक भी सीता की कुछ सुध ना मिली। एक बार कैसे भी समाचार पाता तो काल को भी जीत कर पल भर में ले आता। कतु रहूं जो जीवती होई, तात जतन करी आनो सोई। सुग्रीवों सुधि मोई बिसारी, पावा राज को सपुर नारी। कहीं भी रहे यदि यदि जीवित होगी तो हे तात उसे उपाय करके ले आऊंगा। देखो, सुग्रीव ने भी राज्य कोष नगर और स्त्री को पाकर मेरी सुधि भुला दी। जय सायक मारा मैं बाली, ते सरहतो मूड कह काली। जासु कृपा छूटई मद मोहा, ताकहु उमा की सपने हो कोहा। जिस बाण से मैंने बाली को मारा है उसी बाण से अब इस मूर्ख को भी कल मारूंगा। हे पार्वती, जिसकी कृपा से मद मोह छूट जाते हैं, क्या स्वप्न में भी उसको क्रोध हो सकता है? जानहि जय चरित्र मुनि ज्ञानी, जिन रघुवीर चरण रति मानी। लक्ष्मण क्रोधवंत प्रभु जाना, धनुष चढ़ाई गही करबाना।
ऐसे चरित्र को ज्ञानी मुनीश्वर ही जानते हैं जो श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम करते हैं। जब लक्ष्मण ने जाना कि प्रभु क्रोधित है तो धनुष चढ़ाकर बाण हाथ में ग्रहण किया। अब अनुजई समुझावा रघुपति करुणा सेव, भय दिखाई ले आवहूँ तात सखा सुग्रीव। तब करुणा सागर श्री रामचंद्र जी लक्ष्मण को समझाकर बोले कि हे भाई जाओ, सुग्रीव को भय दिखलाकर ले आओ। जय श्री राम। प्रभु श्री राम सबका मंगल करे, सबका कल्याण करे, सबको सुख और सबको स्वास्थ्य प्रदान करे। जय श्री राम।